नमस्कार दोस्तों, लाइफ इन नटशेल में आपका स्वागत है। आज बहुत तेज़ बारिश को देखते हुए ये एहसास हुआ कि क्यों ना चाय और पकौड़ों का लुत्फ़ उठाया जाए। तो बस इसी सोच में मैं और मेरी वाइफ निकल गए सीपी की तरफ। सीपी बोले तो कनॉट प्लेस। चाय और पकौड़ों के साथ मुझे ये भी याद आया कि बारिश में लॉन्ग ड्राइव पे जाने का किसको मन नहीं करता। गाड़ी चलाना, लॉन्ग ड्राइव पे जाना, बारिशों को एंजॉय करना, ये बहुत ही अच्छा लगता है। लेकिन कुछ सेफ्टी की बातें हैं जो हमें हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए और आज मैं आपसे यही शेयर करने जा रहा हूँ। पहली बात, जब भी आप बारिश में ड्राइव करें तो प्लीज़ अपने हज़ार्ड लैंप्स को ऑन रखें और साथ ही गाड़ी की स्पीड को 30 से 40 या 50 तक रखें। इससे आपके आगे और पीछे चलने वालों को ये एहसास होता है कि आपकी गाड़ी धीमे चल रही, और क्योंकि बारिश है तो स्लिप होने का डर भी नहीं होता। इसके साथ ही अपनी गाड़ी को हमेशा करेक्ट लेन में चलाएं, जगह मिलने पर ही ओवरटेक करें और साथ ही जरूरत पड़ने पर इंडिकेटर्स का भी यूज करें। गाड़ी सेफ चलाएं और अपने साथ साथ दूसरों को भी सेफ रखें। लाइफ एंजॉय करें। धन्यवाद।